मर्सिडीज कार है। इसका लॉक अनलॉक कुछ भी काम नहीं कर रहा है, तो इसका गेट कैसे खोले? तो इसको मैनुअली खोलना पड़ेगा। तो चाबी के अंदर में एक स्विच दिख रहा है, इसको ऐसे प्रेस करने से ऐसा एक चाबी निकल आएगा। तो उसको लेकर गेट खोल सकते हैं। Wow.